बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ सिविलियन के साथ मैं हूँ एहसान अल हक। अच्छा, सोशल मीडिया पर एक खबर गर्दिश कर रही है, वो है लाहौर में 13 दिसंबर को बारिश के इम्कान के हवाले से। यह खबर तो बज़ाहिर महकमा मौसमियात का हवाला दे के और कुछ सोशल मीडिया क्या कहते हैं उसको, इंटरनेट से कुछ महकमा मौसमियात की जो रिपोर्ट्स होती हैं, जो गूगल पे आप लोग अक्सर देखते हैं, तो उनको जो कोड करके और स्क्रीन शॉट लेके शेयर किए जा रहे हैं कि 13 दिसंबर को लाहौर में शदीद बारिश का इम्कान है। और लाहौर में जो मुस्लिम लीग नून का जलसा होने जा रहा है या PDM का जलसा होने जा रहा है माजरत के साथ, तो वो मतलब डिस्टर्ब होगा। और इस हवाले से जो कुछ लोग बड़े खुश भी हैं, ज़ाहिर हुकूमती जो इस अरकान और जो इस जलसे के जो लोग खिलाफ हैं, तो वो बड़े खुश हो रहे हैं। और दूसरी तरफ जो है तो एक जो मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान हैं या PDM की जमातों के जो हमायती हैं, तो वो लोग थोड़े परेशान हो रहे हैं या उनको परेशान किया जा रहा है कि उनके जहन में ये बात डाली जा रही है कि 13 दिसंबर को लाहौर में शदीद बारिश होगी। और अगर बारिश उस वक्त रुक भी जाती है तो ऐसा मौसम, ऐसा माहौल होगा कि सर्दी बढ़ जाएगी और ये जलसा जो है तो उस तरीके से कामयाब नहीं होगा। हुकूमत तो इस बात पे खुश हो भी रही है और साथ साथ इस रिपोर्ट को जो है गलत तरीके से पेश किया जा रहा है, जो महकमा मौसमियात की रिपोर्ट है। तो मैं जो है इस वीडियो में आपको ये बता रहा हूँ कि जो असल महकमा मौसमियात की रिपोर्ट है वो क्या है 13 दिसंबर के हवाले से। तो ये वीडियो बहुत मुख्तसर सी है, आपको मैं अब जो है तो महकमा मौसमियात की रिपोर्ट दिखाने लगा हूँ। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक जो आज जुमे का दिन है, तो जुमे के दिन लाहौर में रात को बारिश का इम्कान है, बल्कि दिन को भी हल्की बारिश का इम्कान है। मैं तो चूँकि लाहौर में नहीं हूँ, लेकिन मैं जो है तो ये रिपोर्ट देख के आपको बता रहा हूँ। तो जुमे के दिन को और जुमे की रात को जो है और हफ्ते की जो सुबह तक लाहौर में बारिश का इम्कान है और तेज़ बारिश भी हो सकती है। और 85% तक जो है गूगल बता रहा है कि ये जो है वेदर रिपोर्ट पे कि बारिश हो सकती है। लेकिन जो हफ्ते का दिन और आगे इतवार का जो दिन है, तो उसमें बारिश का इम्कान नहीं है। यानी कि अगर मैप पे देखें, उस महकमा मौसमियात की रिपोर्ट देखें, तो उस पर महज 5% इम्कान है, 6% है हफ्ते को और 5% इम्कान है बारिश का जुम्मे को, इतवार को माजरत के साथ। तो इतवार को जो जलसा हो रहा है 13 दिसंबर को, तो उस दिन बारिश का इम्कान महज 5% तक है। और 5% का मतलब ये होता है कि 5% यानी कि बारिश होने का इम्कान बिल्कुल भी नहीं है। और 95% मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। तो इसलिए जो भी लोग जलसे में आने का माइंड बना रहे हैं और जलसे में आ रहे हैं, तो वो अपने माइंड को तब्दील न करें, वो बल्कि जलसे में लाजमी आए। और जलसे में किसी किस्म का जो महकमा मौसमियात के हवाले से जो गलत रिपोर्टिंग दी जा रही है और जो लोगों को डराया जा रहा है, तो ज़ाहिर सर्दी तो होगी, लेकिन जो लोग आना चाहते हैं या आ रहे हैं या तैयारी कर रहे हैं, तो वो उनको ये मैं बता दूं कि बारिश इतवार को और हफ्ते के शाम से इतवार तक और इतवार सोमवार को तो वैसे भी मौसम खुश्क है, सोमवार को बिल्कुल ही 100% मौसम खुश्क है। तो इसलिए जो है आपको इतवार को भी मौसम खुश्क होगा, अच्छा मौसम होगा। लेकिन ये है कि जो है सर्दी ज़रूर होगी। अपना जो आपने जो तैयारी करके आनी है वो तो ज़ाहिर ज़रूर करके आए, लेकिन ये है कि हफ्ते की शाम से इतवार को जो है तो बारिश का कोई इम्कान नहीं है। तो इसलिए जो भी दोस्त आ रहे हैं जलसे में वो लाजमी आए। और जो है तो इसके अलावा हुकूमत जो हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, मीनार पाकिस्तान पर पानी छोड़ा हुआ उन्होंने और दूसरी चीज़ें, तो वो तो ज़ाहिर है, लेकिन इन सब चीज़ों का मुकाबला करना है और इन्हीं चीज़ों का मुकाबला करते हुए जो है इस हुकूमत को घर भेजना है। और असल जो जज्बात होते हैं तो वो ऐसे ही मौक़ों पे काम आते हैं। और जो एक जोश जज्बा है, एक जोश व खरोश है आवाम का, तो वो ज़ाहिर है इतवार को देखने को मिलेगा। बल्कि अभी से जो है आपने देखा होगा मरीन नवाज साहब की लाहौर रैलियों में जो हो रहा है, तो इससे अंदाज़ा कर सकते हैं। हालांकि गुज़िश्ता रोज़ जो रैली थी उसमें भी हल्की बारिश थी लाहौर में बाज़ जगहों पे, तो फिर भी जो है तो आवाम निकली है और इंशाल्लाह इतवार को भी निकलेगी। तो इन झूठी रिपोर्टों पे कान न धरे और इतवार को जलसे में शिरकत करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।